3 घरों में अल्लाह का कहर कभी भी नाजिल हो सकता है। क्या आपको पता है वो घर कौन से हैं? नहीं पता? चलिए बताती हूँ, लेकिन उससे पहले जो शख्स इस वीडियो को शेयर करेगा, ए अल्लाह उस शख्स की मुनासिब दुआ जरूर कबूल फरमा, आमीन। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह से डरो, इन 3 घरों में अल्लाह का गजब होगा। नंबर 1, जिस घर में औरत की आवाज मर्द की आवाज से तेज हो जाए, उस घर को 70,000 फरिश्ते सारा दिन कोसते हैं। नंबर 2, जिस घर में किसी के हक का मारा हुआ